दोस्तों, यहाँ ये लड़की गाड़ी के पीछे से अपने पति को कॉल करके कहती है, आप अपना वॉलेट टेबल पर भूल गए हो, आके ले लो, मैं स्नान करने जा रही हूँ। और पति के जाते ही लड़की गाड़ी की सीट में छुप जाती है। फिर लड़का अपने दोस्त को रास्ते में बैठा लेता है और पार्टी के लिए जाने लगता है। तभी लड़का किसी काम से बाहर चला जाता है। तब ये गुंडे से फोन पे बात करता है। सब कुछ हमारे प्लान के मुताबिक हो रहा है, मैं अपने दोस्त को लेकर आ रहा हूँ, तुम लोग उसके पास जितना सोना होगा लुट लेना, मेरा दोस्त बहुत अमीर है। फिर लड़का वापस आकर अपने दोस्त को जोर जोर से थप्पड़ पर थप्पड़ मारने लगता है और उसे उसकी करतूत दिखाता है। फिर आगे जो लड़के ने किया उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव लिख देना। दरअसल दोस्तों, इसकी बीवी गाड़ी में छिपकर लड़के की सारी करतूत की वीडियो बना ली थी।